these fundamental rights are the const in our constitution, they are set of various rights, but some rights are fundamental rights. Are you aware of those rights which are not actually fundamental rights? Okay, those are out of part 3, right? So these fundamental rights are called fundamental rights because we have right or we have sanction to approach directly Supreme Court. That is why they are called differentiated rights as fundamental rights, because for other rights we cannot go directly to higher courts. Right to information, it is made up of two words, and what is the concept of right? I have already explained to all of you. So can anyone define right in one line only? That includes the appropriate definition. Legal claim. That's all. Rights are what? Rights are, ठीक है, थोड़ा और रिफॉर्म करते हैं, रीजनेबल क्लेम्स. तो एक वर्ड क्या मिला? एक वर्ड मिला, क्लेम्स. ठीक है, आगे बताओ. रीजनेबल क्लेम्स. अब कंडीशंस क्या है? रीजनेबल क्लेम्स ऑफ पर्सन. नेक्स्ट इंपॉर्टेंट टर्म क्या है? राइट शुड बी लेजिटिमेट, मींस रिकॉग्नाइज्ड बाय सोसाइटी. ऐसा ना हो कि एक सोसाइटी में कभी ड्रग्स लेने का नहीं है तो उसको राइट डिक्लेयर कर दिया. ठीक है, तो रिकॉग्नाइज्ड बाय, कभी क्या कहा, एक टर्म कभी क्या यूज हुआ? ठीक है, नॉट ऑल क्लेम्स, ऑल रीजनेबल क्लेम्स. रीजनेबल इंक्लूड्स वेलफेयर ऑफ द सोसाइटी एज वेल एज द पर्सन. ठीक है, इंक्लूडिंग लेजिटिमेट. ठीक है, सो रीजनेबल क्लेम्स ऑफ पर्सन्स रिकॉग्नाइज्ड बाय सोसाइटी. सोसाइटी ने भी रिकॉग्नाइज कर दिया है. ठीक है, बट क्या होने चाहिए? वो लीगल होने चाहिए, एटलीस्ट लीगल होने चाहिए. पहले लीगल होंगे, इसके बाद कॉन्स्टिट्यूशनल भी हो सकते हैं. ठीक है, सो रिकॉग्नाइज्ड बाय सोसाइटी एंड सैंक्शनड बाय लॉ. इज इट क्लियर? अब यूनिफॉर्म डेफिनेशन हो गई पूरी, सारे राइट्स पे एप्लीकेबल है. ह्यूमन राइट, देखो अब टाइप्स ऑफ राइट्स में आ जाएंगे जब, तो ह्यूमन राइट्स आर एक्चुअली बेसिक राइट्स टू लाइफ. ठीक है, हमें एक डिग्निटी वाली लाइफ जीने के लिए जो ऑल बेसिक कंपोनेंट्स हैं, ठीक है, दे आर कॉल्ड ह्यूमन राइट्स. अब ह्यूमन राइट्स एक स्टेप और आगे बढ़ेंगे, फंडामेंटल राइट्स. अब फंडामेंटल राइट्स को, फंडामेंटल राइट्स एक्चुअली इट्स वेरी सब्जेक्टिव टर्म, राइट? व्हाट द फंडामेंटल राइट्स कैन बी इन योर कंट्री कैन नॉट बी इन अदर कंट्री. ठीक है, सो इन आवर कंट्री व्हाट आर फंडामेंटल राइट्स एंड हाउ वी कैन डिफाइन द फंडामेंटल राइट्स, व्हिच राइट्स आर फंडामेंटल राइट्स. अब ये मत कहना सर जो पार्ट 3 में, ठीक है, ठीक है, इसके अलावा बताओ. ये तो हो गया, तो क्यों ये फंडामेंटल राइट्स क्यों कहे, क्यों कहे गए, व्हाई दे आर कॉल्ड फंडामेंटल राइट्स? पहली बात तो दे आर एक्चुअली फुलफिलिंग द ह्यूमन राइट्स एज वेल एज द अदर राइट्स. ठीक है, अदर देन ह्यूमन राइट्स. ठीक है, एंड व्हाट आर दीज अदर राइट्स अदर देन ह्यूमन राइट्स? Other than those needs which are actually fulfilling the basic needs. Basic needs fulfill ho gayi, iske baad you have some other needs to get the available opportunities as well as prosper yourself. That depends upon nation to nation, right? So these are set of other rights also, right? So now these fundamental rights are the in our constitution they are set of various rights. But some rights are fundamental rights. Are you aware of those rights which are not actually fundamental rights? Okay, those are out of part 3, right? So these fundamental rights are called fundamental rights because we have right or we have sanction to approach directly Supreme Court. That is why they are called differentiated
rights as fundamental rights because for other rights we cannot go directly to higher courts, Supreme Court or is it clear for everyone? Fundamental right के difference समझ में आया? ठीक है, अब some rights are like some rights are fundamental rights, some rights are constitutional rights, some rights are legal rights. Right, so fundamental rights are mentioned in the constitution. So they all fundamental rights are constitutional rights and legal rights. Some rights which are not mentioned in fundamental rights section, but they are mentioned in constitution. What are these rights? Right to property or right to vote, yes, or right to pay tax, yes, third, or freedom of trade and commerce, interstate trade कर सकते हो, कोई रोक नहीं सकता है, ठीक है? तो this set of rights are called constitutional rights because they are mentioned in the constitution and they are actually sanctioned by law also. So they those rights which are sanctioned by law are called legal rights. So fundamental rights are and constitutional rights. ध्यान से सुनो स्टेटमेंट. Fundamental rights and constitutional rights. They are mostly, ठीक है? They all mostly legal rights. ठीक है? Article 21 जो है, या Article 19A, सारे freedom of speech and expression के लिए हमारे पास कोई legal right नहीं है. लेकिन जहां पर कोई ambiguity होती है कि ये लीगल राइट है कि नहीं, ये कॉन्स्टिट्यूशन राइट है कि नहीं है, ये फंडामेंटल राइट है कि नहीं, उसके लिए आइदर सुप्रीम कोर्ट डिक्लेयर और वी हैव लॉ टू डिक्लेयर इट एज द लीगल राइट. ठीक है, कोई राइट अगर क्लियर नहीं है, जैसे राइट टू इंफॉर्मेशन, राइट टू प्राइवेसी, दे बिकेम फंडामेंटल राइट लेटर ऑन. ठीक है, तो कुछ राइट्स जो इम्प्लिसिट हैं, विच आर नॉट एक्चुअली एक्सप्लिसिटली मेंशन्ड इन कॉन्स्टिट्यूशन, दे आर दे केम थ्रू द इंटरप्रिटेशन ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन. राइट, सो मोस्टली ऑल राइट्स आर legal right, fundamental rights and constitutional rights are legal right, but it is not necessary that a legal right is constitutional or fundamental. ठीक है, कोई भी right ऐसा आपको मिला है जो किसी particular state ने दिया है, ठीक है, यह particular central government parliament ने pass किया है, but it is not mentioned in constitution, और constitution mention नहीं है तो अभी simple कह सकते हैं कि fundamental right नहीं होगा क्योंकि mention ही नहीं है. ये समझ में आया डिफरेंशिएशन, कॉन्स्टिट्यूशनल राइट, फंडामेंटल राइट, लीगल राइट, क्लियर एवरीवन? अब मुझे ये बताओ, जैसे राइट्स की डेफिनेशन है, तो अगर राइट्स की डेफिनेशन हमें आज जो नहीं बता पा रहे हैं, ठीक है, और हमें पता करनी है, तो सोर्स क्या है? कैसे पता करेंगे कि सर जो बताई है हमने कई जगह पढ़ा नेट पे, बहुत एम्बिग्यूटी है, ठीक है, हाँ वो पढ़ोगे यूएन कॉन्वेंशन का, यूएन डिक्लेरेशन ऑफ ह्यूमन राइट्स, अपने लिए क्या सोर्स है, पर्टिकुलर सोर्स क्या क्या पढ़ने के लिए बोला जाता है? राइट्स को समझने के लिए सिंपल की राइट का अप्रोच नहीं पता, बिल्कुल न्यू हो यूपीएससी प्रिपरेशन में, ठीक है, तो क्या पढ़ने के लिए बोलते हैं कि क्या बेसिक चीजें पढ़ लो तो आपको कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएंगे? एनसीईआरटी पढ़ लो. किसी एनसीईआरटी में दिया है राइट्स के बारे में? किसी एनसीईआरटी में नहीं दिया राइट्स की डेफिनेशन, कहीं एनसीईआरटी में दी नहीं है कि क्या है. ठीक है ना, तो जितने भी लोग अग्री हैं हाथ खड़ा करो कि नहीं दिया है. That shows that all of you have not read NCERT. ठीक है, अगर झूठ बोलोगे तो पकड़े जाओगे, और अगर बताओगे तो थोड़ा आइडिया दो फिर कहां पर है. देखा, ऐसे पकड़े जाते हो कि कॉन्सेप्ट नहीं पता होता है, और हम क्यों? क्योंकि हमने पढ़ा नहीं होता, क्योंकि NCERT की जरूरत ही नहीं है ना पढ़ने की. तो कौन कौन से NCERT जहां पे एक्चुअली में राइट्स को डिफाइन किया गया, किसी ने पढ़ा? अच्छा, पॉलिटी की NCERT किसी ने पढ़ी है? हाँ, तो पॉलिटी की NCERT, हाँ, कोई बात घबराने की बात नहीं है, हो सकता है भूल गए हो क्योंकि एक ही बार पढ़ा होगा, ठीक है, तो ऐसा ये इज पॉसिबल. बट क्या है, एक इंपॉर्टेंट समझ में आ रही है कि एक्चुअली जब हमें राइट्स को समझना है, राइट्स को बताना है, राइट्स क्या होता है. ठीक है, अभी सपोज करो कि मीडिया घूमती है मार्केट में, हमेशा कुछ भी केस होता है तो बताया एकदम से आपके पास आ गए, ठीक है, कहा दिस इज अ ब्रीच ऑफ फंडामेंटल राइट, तो पूछ लिया उसने कि आप क्या कर रहे हैं, काम यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं, तो आपके आपके नजरिया में राइट्स क्या है? तो कहा माइक कैमरा ऑफ करो थोड़ी देर के लिए, ठीक है, हाँ, हाँ, ठीक है, लेकिन मैं एक एग्जांपल दे रहा हूँ कि कॉन्सेप्ट की क्लैरिटी के लिए,
कि एक्चुअल में कैसे डिफाइन करेंगे अपने कम शब्दों में, ऐसा नहीं कि हम बताते ही जा रहे हैं लेकिन कुछ निकल के नहीं आ रहा, तो उसके लिए एनसीईआरटी आ गया। ठीक है, तो अगर किसी भी कॉन्सेप्ट को, चाहे वो लिबर्टी को समझना हो, राइट्स को समझना हो, जस्टिस को समझना हो, तो अगर कोई चाहता है कि सोर्स क्या है पता करने का कि राइट्स पढ़ना है हमको, तो क्लास 9th की एनसीईआरटी, क्लास 10th की एनसीईआरटी, क्लास 9 चैप्टर 6, क्लास 11 दोनों बुक्स में चैप्टर 2 चैप्टर 6 फंडामेंटल राइट्स दिए हुए हैं और सब में राइट्स को बताया गया पहले, इसके बाद आते टाइप्स ऑफ राइट्स पे। ठीक है, तो यू शुड गो विद द इन डेप्थ कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी ऑफ एनसीईआरटी। ठीक है, तो इसलिए एनसीईआरटी को बोला जा रहा है कि आप एनसीईआरटी थोरोली के साथ पढ़िए, जिससे कि सारे कॉन्सेप्ट क्लियर होंगे कि एक्चुअल में राइट को डिफाइन कैसे करना। ठीक है, राइट्स क्या जरूरी है कि जो हम बोलना चाह रहे हैं वो हमें राइट्स मिल जाएं, कोई राइट, कोई ऐसा राइट जो रीजनेबल ना हो। ठीक है, तो एक कॉन्सेप्ट क्लैरिटी दिमाग में आएगी कि कैसे एक्चुअली हम डिफाइन कर सकते हैं राइट्स को। और जब ऐसे कुछ आ गया कि मान लो कोई टॉपिक आ गया कि ना जैसे राइट टू इंफॉर्मेशन, करेंसी ऑफ डेमोक्रेसी। ठीक है, 1500 वर्ड लिखने हैं तो एटलीस्ट 250 वर्ड तो राइट्स पे ही लिख सकते हो ना, राइट्स को डिफाइन करने के लिए अप्रोचेस कैसी, तभी तो बताओगे राइट टू इन्फॉर्मेशन। ठीक है, तो कैसे कंपोनेंट्स को ब्रेक करोगे, राइट्स को पहले ब्रेक करोगे, फिर इन्फॉर्मेशन को ब्रेक करोगे, देन करेंसी ऑफ डेमोक्रेसी। समझ में आया कैसे करना है? तो नाउ टेल मी व्हाट इज इन्फॉर्मेशन, इट इज वेरी एब्स्ट्रैक्ट टर्म। ठीक है, इट्स ए रिलेटिव टर्म, डिपेंड्स अपॉन द सिचुएशन एंड द लॉ एंड द कॉन्टेक्स्ट। ठीक है, information can be useful for you in certain context but not for me also. ठीक है, so this is why it is very relative term. So when we talk about right to information, so what is information is actually defined by Right to Information Act 2005. It means what information we can fetch through the RTI Act and from whom. Means what is public authority. ठीक है, देखो RTI, मैं तुम्हें दिखाता हूँ कि कैसे एक्चुअली जो एक्ट है वो बनता है। ठीक है, तो और क्लैरिटी आएगी। ठीक है, कि ये जो इंफॉर्मेशन है या राइट्स हैं या अथॉरिटी है, एक्चुअली अब डिस्प्यूट होता है एक्ट का। ठीक है, सो हाउ वी एक्चुअली इंटरप्रेट, राइट। सो जो अमेंडमेंट्स होते हैं, तो अमेंडमेंट्स क्यों होते हैं, तो एक क्लैरिटी समझ में आएगी कि एक्चुअली अमेंडमेंट क्यों होते हैं, क्या इश्यू आता है जो एक्ट्स में अमेंडमेंट होता है, और कैसे, हाउ डू वी नो दैट विच इज द पब्लिक अथॉरिटी, वॉट इज इन्फॉर्मेशन, राइट, वॉट इज अपेलेट अथॉरिटी। सो दिस इज एक्चुअली द ड्राफ्ट एक्ट, रॉ एक्ट, ओके, विच इज पास्ड इन पार्लियामेंट एंड इट इज अमेंडेड एक्ट। तो दिस इज हाउ द एक्ट लुक्स लाइक। कितने लोग देख चुके हैं कोई ओरिजिनल एक्ट कैसा होता है, किसी ने नहीं देखा, केवल पढ़ा उस एक्ट के बारे में। देखो एक्ट ऐसा होता है, इसमें सब कुछ दिया होता है, सारी इन्फॉर्मेशन, द अरेंजमेंट ऑफ सेक्शंस। तो व्हेन वी टॉक अबाउट एनी सेक्शन, एनी एक्ट, we always talk in terms of sections. Section, जैसे constitution पढ़ते हैं, when we read, तो we read articles. ठीक है, तो कई बार क्या होता है कि those who are actually not very well aware about the constitutional provisions, right? Or these terminologies, they talk about the section 19 says of constitution. There is no section in constitution. Other than constitution, all are sections. In constitution, we refer article. We always, as a UPSC aspirant, you are supposed to use the word article for constitution. Never use the word section for constitutional provision in your any writing. ठीक है, सीधा सिंबल जाएगा कि आपकी conceptual clarity नहीं है। समझ में आया सबको? ठीक है, देखो, have a look of the RTI Act. Now these are the various, yes, anyone? हाँ, देखो, ये these are the various sections in the RTI Act. So chapter, in the same way that we have our constitution, there are various chapters and there are articles, there are various parts and set of please mute who has unmuted. Dekho 30 kitne hai? 31 sections. Theek hai, there are different parts and these are the actually sections. Short title, extent and commencement. Then in the next section we find definitions. Then the next section we find the right to information, obligation of public authorities, right? So if we find actually the definition from this act, what is actually the information, what is actually the public authority, so this is how definitions are given, right? What is appropriate government in the article. So when we talk about the, you should go for any
PIL or you should go for any RTI, right? With relevant information to the appropriate government. Then what is appropriate government? What according to you is appropriate government cannot be according to the law, right? So this act, this is how an act defines what is appropriate. Online student, is it visible clearly? Okay. हाँ समझ में आ रहा है. तो देखो, इट डिफाइंस व्हाट इज एप्रोप्रिएट गवर्नमेंट. इट टॉक्स अबाउट सेंट्रल इंफॉर्मेशन कमीशन. तो व्हाट इज अकॉर्डिंग टू द लॉ. देखो, लॉ में भी साफ साफ लिखा हुआ है कि ऐसा नहीं कि टर्म यूज कर दिया तो इट इज अंडरस्टूड व्हाट इज सेंट्रल इंफॉर्मेशन कमीशन. सो इट डिफाइंस व्हाट इज सेंट्रल इंफॉर्मेशन कमीशन. मीन द सेंट्रल इंफॉर्मेशन कमीशन कंस्टिट्यूटेड अंडर सब सेक्शन 1 ऑफ सेक्शन 12. अभी सेक्शन 12 आएगा, वहां पे वो अलाउ करेगा कि देयर शुड बी अ सेंट्रल इंफॉर्मेशन कमीशन एज एन एपेलेट बॉडी to work upon the issues, complaints of the public or citizen or the beneficiary जिसने RTI file किया. तो सारे जितने भी terms हैं उनकी definition यहीं से मिली है हमको. Central Public Information Officer, ठीक, Chief Information Commissioner. Why? Because actually the office of CIC is actually made by this act only. Are you aware of the office of Central Information Commission, right? So it is constitutional body or unconstitutional body or extra constitutional body or legal body. What is that? Statutory body. Statutory body means made by. Other examples of statutory body are, batao, CIC or कई सारी हैं, CBI, SEBI, RBI, ये सब क्या हैं? और what are the examples of constitutional bodies? Attorney General of India, CAG, Election Commissioner of India, right, etc. So this is actually the statutory body made under RTI Act 2005, and it was in news in 2019. Why? Because of this amendment in 2019 to the RTI Act that actually change the terms and conditions for the Office of Information Commission, Central Information Commission as well as State Information Commission. मैं बताता हूँ अभी सब धीरे-धीरे कि एक overview है, it's only overview. Don't worry about that कि ये सब छूटा जा रहा सर, कैसे-कैसे नाम ले रहे हैं और उसके बारे में कुछ पता भी नहीं है. ठीक है, don't worry about that. ठीक, हाँ, बोलो. ये PDF, ये this is actually the available over internet and actually is the part of the e-governance process. Theek hai. So now this is how you can fetch that act, any act. Just Google it, RTI Act 2005, and you will get that act. Yes. Journal councils. Is it mentioned in constitution? No. So they are actually not constitutional bodies. Theek hai. They're councils. Theek hai. They are same, ठीक है, but they, so see, बिल्कुल concept clear हो जाएगा अभी दिमाग में, कहीं भी कुछ सोचने की जरूरत नहीं है. देखो, there are two types of bodies we know, है ना, divide कर लो ऐसे, जैसे democratic setup को divide किया था, सारी concept clear, ठीक है, बिल्कुल वैसे ही, कुछ नहीं करना है, केवल दो part में divide कर लो, constitutional body. Non-constitutional body means extra constitutional body. ठीक है, अब now in extra constitutional body there are two types of bodies. ठीक है, one they are made by parliamentary law. ठीक है, तो they are called body or ठीक है और लीगल बॉडी. ठीक, अब देखो व्हाट इज अनदर टाइप ऑफ बॉडी. हाँ, व्हाट इज नीति आयोग, काइंड व्हाट इज द काइंड ऑफ बॉडी नीति आयोग इज कॉल्ड. हाँ, व्हाट, यस, तो दे आर कॉल्ड, सम बॉडीज आर कॉल्ड एग्जीक्यूटिव
दे आर नॉट कॉल्ड फ्री बॉडी. नो, दे आर टर्म्ड एज ओनली एग्जीक्यूटिव बॉडी. दे आर नॉट पास्ड बाय लॉ. दे आर एक्चुअली लीगल बॉडी, बट एक्चुअली व्हेन यू आर सपोज टू टर्म देम ऑल, सी दे आर रिकॉग्नाइज्ड बॉडी, दैट इज व्हाई दे आर कॉल्ड लीगल बॉडीज, राइट? बट दे आर नॉट पास्ड बाय एनी लॉ. तो दिस टर्म एक्चुअली, this term is not formal term, right? All bodies are called legal bodies, but when you are talking the term for statutory body, they can be called as legal body, okay? But when you are going to differentiate in terms of this, so executive body, when you called legal, means it is by law, but by parliamentary law, but there is no parliamentary law that is explaining the executive body. Okay, there's no parliamentary law. This is through executive action, but it is called legal. But when we talk about the formal terms in terms of options A, B, C, D in our prelims examination, then statutory body will be used. The word either statutory body or the legal body would be used, and the another term would be executive body, and the another term would be the constitutional bodies. Is it clear now? कोई डाउट अभी है? थोड़ा सोच लो, आधे मिनट और. कहीं से कोई डाउट आ रहा? ठीक है, लेकिन यहां से आगे बढ़ने से पहले बिल्कुल क्लियर होना चाहिए माइंड, ठीक है, कि अगर किसी लॉ से पास नहीं हुआ है तो उसको हमेशा बॉडी थ्रू एग्जीक्यूटिव एक्शन ही बोलोगे, ठीक है. बट इट डज नॉट मीन दैट इट इज इलीगल बॉडी. इलीगल वर्ड वुड नॉट बी यूज, क्योंकि ये लीगल बॉडी नहीं है, लॉ के थ्रू नहीं बनी है. But we use the term legal for all those which are actually legitimate and passed by the rule. ठीक है, तो executive action also passed, it is a rule. ठीक है, हाँ पूछो. हाँ, CVC. देखो पहले क्या था, ये actually executive action से बना. हाँ ठीक है, अब उसको उसका current status अगर ये पूछता है कि it was originated as, तब बताओगे executive body. ठीक है, लेकिन क्या उसको legal backing दी गई? ठीक है, Delhi Establishment Act के through उसको लीगल रिकॉग्निशन दिया गया, तो इट इज नाउ स्टैट्यूटरी बॉडी. समझ में? तो पहले कैसे, अभी नीति आयोग को एक लॉ पास करा के, नीति आयोग एक्ट 2022, ठीक है, और उसको पावर एंड फंक्शन दिया जाए, ठीक है, तो नाउ नीति आयोग वुड बी इन प्रेजेंट स्टेटस, नीति आयोग वुड बी स्टैट्यूटरी बॉडी. हाँ सिमिलर, तो करंट स्टेटस से देखना है ना कि जब ओरिजिनल स्टेटस क्या था उसका. हाँ, फॉर्म्ड एज ए कर सकते हो. नो, दैट इज रॉन्ग. एग्जीक्यूटिव एक्शन के थ्रू फॉर्म्ड हुआ था ना, तो जो बॉडी, कोई भी बॉडी, गो विद द डेटा, एग्जीक्यूटिव एक्शन के थ्रू कोई भी बॉडी फॉर्म्ड हुई है, और क्वेश्चन ऐसे आता है ओरिजिनली इट वाज फॉर्म्ड एज, ठीक है, तो जैसे फॉर्म हुई वैसे बताओ. एंड जब अगर नहीं दिया है, सीवीसी इज, नीति आयोग इज मींस प्रेजेंटली. इज इट क्लियर फॉर एवरीवन? नहीं है, समझ में आया? चल, नहीं आ रहा है, जबरदस्ती सर मत हिलाओ, ठीक है. हाँ, ऑब्सोल्यूट गवर्नमेंट नहीं है यहाँ पर, ठीक है, कैसी है, डेमोक्रेटिक है, तो हाँ बोलोगे तो आगे बढ़ लेंगे. नहीं समझ में आया, फिर से रिपीट करूं. पॉलिटी पढ़ी थी क्लास पूरी? नहीं, तभी नहीं समझ में आ रहा होगा. देखो सिंपल सा है, अगर किसी बॉडी, अच्छा इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया का नाम सुना है? ठीक है, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के बारे में एक्चुअली आर्टिकल 324 फॉर दैट. ठीक है, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में अगर कोई क्लॉज है, प्रोविजन है, जो ये कहता है कि इस बॉडी को अकॉर्डिंग टू कॉन्स्टिट्यूशन, ये दिस बॉडी शुड बी फॉर्म टू परफॉर्म सर्टेन एक्शन. समझ में आया? ये बात समझ में आ रही है? तो अगर कॉन्स्टिट्यूशन में प्रोविजन है कि दैट बॉडी शुड बी फॉर्म्ड और एग्जीक्यूट सर्टेन पर्टिकुलर एक्शन, तो वो बॉडी जब बनेगी दैट विल बी कॉल्ड एज कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी. क्यों? क्योंकि उसको कॉन्स्टिट्यूशन में उसके बारे में लिखा होगा. अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया के बारे में आर्टिकल 76 बताता है. ठीक है, तो हमें हमेशा उसकी उसको रेफर करने के लिए हमारे पास आर्टिकल है, कॉन्स्टिट्यूशन में प्रोविजन है. ठीक है, और अगर कॉन्स्टिट्यूशन में प्रोविजन नहीं है तो क्या करेंगे? पार्लियामेंट्री लॉ के थ्रू हम किसी बॉडी को क्रिएट करेंगे, और जब पार्लियामेंट्री लॉ के थ्रू किसी बॉडी को क्रिएट करते हैं तो दे आर अंडर एक्स्ट्रा कॉन्स्टिट्यूशनल या फिर नॉन कॉन्स्टिट्यूशनल. अब नॉन कॉन्स्टिट्यूशनल में दो मेथड हैं. अगर कॉन्स्टिट्यूशन में वो मेंशन नहीं है तो दो मेथड है हमारे पास. मेथड क्या है? आइदर थ्रू पार्लियामेंट्री लॉ, एक बिल लेके आए, राइट टू इंफॉर्मेशन एक्ट, और उसमें एक क्लॉज मेंशन कर दिया कि देयर वुड बी अ इंफॉर्मेशन कमीशन.
तो पार्लियामेंट्री लॉ पास भी हो गया, तो हम यू आर नाउ बाइंडिंग टू मेक अ पर्टिकुलर बॉडी, ठीक है, यहां तक समझ में आया। और दूसरा एग्जीक्यूटिव बॉडी मीन्स बॉडी फॉर्म्ड थ्रू एग्जीक्यूटिव एक्शन। एग्जीक्यूटिव एक्शन, व्हाट आर एग्जीक्यूटिव एक्शंस, हु आर एग्जीक्यूटिव्स, कैबिनेट, कैबिनेट ने ऐसे बैठक की, मान लो कैबिनेट ही है ना, इतने मेंबर तो है ही कैबिनेट वाले, ठीक है। अभी कैबिनेट है, मैंने कोई रेजोल्यूशन बनाया, ठीक है, मैं किसी पर्टिकुलर मिनिस्ट्री से हूं, तो आरटीआई है, आरटीआई बिलोंग्स टू मिनिस्ट्री ऑफ पर्सनल, ठीक है, डीओपीटी, तो डीओपीटी ने प्रपोज किया फॉर्म, ठीक है, तो कैबिनेट के मेंबर्स के सामने प्रपोज किया और सब मिलके बनाते हैं, ठीक है, तो प्रपोज किया और सबकी सबका अग्रीमेंट है, सबने कहा इट्स ओके, फाइन, बिल्कुल डन है, ठीक है, ये ड्राफ्ट बिल्कुल डन है नीति आयोग का, कि इसके पावर्स एंड फंक्शंस क्या होंगे, कैसे वर्क करेगी और क्या इसके मैंडेट्स हैं, ठीक है, इज इट क्लियर। तो क्या किया, उस कैबिनेट रेजोल्यूशन में उसको पास कर दिया, ठीक है, और गैजेट पे नोटिफाई कर दिया। तो कोई भी एक्ट अगर प्रेसिडेंट का एसेंट मिल गया है तो इट डज नॉट मीन इट्स रेडी टू एप्लीकेबल। कब एप्लीकेबल हो, एग्जीक्यूट कब होता है वो, जब गैजेट में पब्लिश हो जाता है। अगर वो चार साल बाद पब्लिश हुआ है, प्रेसिडेंट एसेंट मिलने के बाद चार साल के बाद पब्लिश हुआ, तो चार साल के बाद वो एग्जीक्यूट हो, ठीक है। तो एग्जीक्यूटिव एक्शन के थ्रू एक बॉडी, जो ड्राफ्ट बिल था उसको एग्जीक्यूटिव एक्शन के थ्रू पास करा दिया गया, और उस पास को, जो बिल पास हुआ उसको गैजेट में पब्लिश कर दिया गया, ठीक है। तो नाउ इट इज इनटू फोर्स, सो नाउ दिस बॉडी विल बी कैटेगराइज्ड एज एग्जीक्यूटिव बॉडी। अब ये क्लियर है, हाँ हाँ दे आर, यस हाँ यस, ऑल द लॉज, पॉलिसी एंड रूल्स, इनफैक्ट जो भी डिसीजंस हैं वो तभी एग्जीक्यूटिव होते हैं जो पार्लियामेंट्री गैजेट में पब्लिश हो जाते हैं, कोई भी डिसीजन लेके रख लिए गए। हाँ, रूल्स भी होते ही, ऐसा नहीं है, रूल अगर रूल बनाया है वो भी गैजेट में जाता है, ब्यूरोक्रेट के बनाए हुए रूल, डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन के, ठीक है, तो डिस्ट्रिक्ट पे एप्लीकेबल है ना, पूरे इंडिया में थोड़ी एप्लीकेबल है, पार्लियामेंट्री इज रिप्रेजेंटिंग एंटायर इंडिया, ठीक है, समझ में आया। तो बिल्कुल ये कॉन्सेप्ट बिल्कुल क्लियर रखो कि किसी किसने बनाया है, उसकी उसका एक्चुअली वो उसका परव्यू क्या है, ठीक है। अगर दिल्ली गवर्नमेंट ने बनाया है, दिल्ली गवर्नमेंट ने बनाया, तो दिल्ली गवर्नमेंट अपने जो असेंबली है वहां गैजेट पास करेगी, डिस्ट्रिक्ट ने बनाया है तो डिस्ट्रिक्ट अपने पब्लिश करेगी अपने गैजेट में, समझ में आया। तो हमेशा पब्लिश करना होता है, लेकिन अब डिस्ट्रिक्ट एडमिशन पे लागू नहीं है कि उसने कोई रूल बनाया है तो पब्लिश कर तभी होगा, ठीक है, दे आर ऑटोनोमस, ठीक है, तो वो उनके डिसीजंस हैं कि वो कैसे फॉलो कर रहे हैं अपने डिस्ट्रिक्ट के रूल्स, ठीक है। बट पार्लियामेंट का ये प्रोसेस है, रूल ऑफ प्रोसीजर है ना पार्लियामेंट का, हाँ, ड्यू प्रोसीजर, तो उस प्रोसीजर के थ्रू, इज इट क्लियर, हाँ। आप बताओ किसके थ्रू बनी है, हाँ ठीक है, कहीं मेंशन है कॉन्स्टिट्यूशन में, एनसीपीसीआर, ये बताओ क्या होता है, हाँ आपस में देखो, आपने पूछा दूसरे से सोल्यूशन मिल गया, ठीक है, और खुद से भी देखो, अगर आप कंफ्यूजन आया तो मेरे से मत पूछो कॉन्स्टिट्यूशन बॉडी है कि नहीं, कैसे बताओगे बताओ, अगर कोई बॉडी कॉन्स्टिट्यूशन है कि नहीं है, अगर कोई आपको बताने वाला नहीं है तो आपके पास क्या सोर्स है, क्या पता करना है, कॉन्स्टिट्यूशन में देखो वो है कि नहीं है, ठीक है, कॉन्स्टिट्यूशनल सोर्स ऑफ पर्टिकुलर बॉडी, ठीक, समझ में आया। तो ऐसे ये जब कॉन्सेप्ट क्लियरिटी होगी तो हमें जरूरत नहीं, और आपको एग्जाम में भी अगर नहीं पता है या आप एग्जाम प्रीलिम्स देने गए हो तो आपको ये जितनी भी कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी हैं और एक्स्ट्रा कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी हैं वो आप पढ़ के सारी गए हो, ठीक है, सब पढ़ के जाओगे ना, एटलीस्ट कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी तो पढ़ के जाओगे ना, क्योंकि लिमिटेड बॉडीज हैं और दे आर अनलिमिटेड, ठीक है। तो जब कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी पढ़ के जाओगे, इसके बाहर जो भी मिलेगा सब एक्स्ट्रा कॉन्स्टिट्यूशन में आ जाएगा, क्लियर। अब ये दिमाग नहीं लगाना है ऑप्शन के टाइम, बिल्कुल भी कंफ्यूज मत होना कि इसको टिक कैसे करें, ये हो सकता है हो, और अगर हो सकता है तो गिनती की तो है, अगर वो भी नहीं पढ़ के जा रहे हो तो फिर क्या सोच के जाओगे, फिर नहीं होगा, अगर होने का सोच के जा रहे हो वो भी पढ़ के नहीं जा रहे हो, ठीक है। तो जो लिमिटेड कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है वो पढ़ के जाना सारी, ऑल, ठीक है, और जो न्यूज में होंगी, ठीक है, तो जो न्यूज में बॉडी है उनको स्पेशली सारे, उनका जितना भी डायमेंशन है वो सब पढ़ के जाओगे, ठीक है। हाँ, तो अब स्टार्ट करते हैं लिखना, ठीक है, तो थोड़ा सा लिख लो, क्योंकि इसमें लिखना बहुत है, राइट टू इन्फॉर्मेशन में, क्योंकि बहुत बड़ा डायमेंशन है और देयर आर वेरियस इश्यूज अराइजिंग विद आरटीआई। अब देखो डायमेंशंस क्या क्या है बताओ मुझे, जो न्यूज में चलते हैं अगर किसी को पता हो, हाँ
आरटीआई का इशू किसके साथ, हाँ प्राइवेसी, ठीक है प्राइवेसी डिक्लेयर करनी है कि नहीं, ठीक है तो पर्सनल इंफॉर्मेशन डिस्क्लोज करना है, और व्हाट आर द परव्यू ऑफ पर्सनल इंफॉर्मेशन एंड हु विल डिसाइड वेदर दिस इंफॉर्मेशन इज पर्सनल और पब्लिक, इज इट क्लियर? नाउ शुड जुडिशरी बी द पार्ट ऑफ आरटीआई, क्लियर? शुड पॉलिटिकल पार्टी अभी है कि नहीं है, है अंडर द परव्यू ऑफ आरटीआई, लीगल बाइंडिंग है? देखो मैंने थोड़ा जोर देके पूछ लिया, है कंफ्यूज हो गए, मैं मुझे ये बताओ है कि नहीं है, हाँ यस और नो, नाउ हाँ पॉलिटिकल पार्टी देन व्हाट, हाँ आरटीआई वर्सेस, अब हम डिस्कस करेंगे यहां पर ओएसए, ओएसए व्हाट इज ओएसए, ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट 1923, ठीक है तो और क्या एनजीओ का बताओ, ठीक है सो दीज आर द एक्चुअली टॉपिक ऑफ डिस्कशन एंड डिबेट, ठीक है अब ये जो एनजीओ है पॉलिटिकल पार्टीज है और इसमें कुछ प्रोविजन ऐसे हैं दैट इज बेस्ड अपॉन डिस्क्रिशन, ठीक है गवर्नमेंट डिफाइन करती है तो ये पार्ट ऑफ डिबेट्स हैं इसलिए ये हमेशा न्यूज में रहते हैं, ठीक है पॉलिटिकल पार्टी का अभी भी हियरिंग चल रही है, देयर शुड बी द पार्ट ऑफ द कंप्लीट एम्बिट ऑफ आरटीआई और नॉट, और सम पार्ट ऑफ आरटीआई लाइक जुडिशियरी इज नॉट कंप्लीटली अंडर आरटीआई बट सम पार्ट ऑफ जुडिशियरी मींस जुडिशियरी फंक्शन विद टू इन टू पार्ट्स, there are some administrative functions and there are some judicial functions.